हमारे देश की एयरलाइन कंपनियां जैसे इंडिगो, एयर इंडिया एक्सप्रेस, स्पाइस जेट इत्यादि लगभग 656 विमान ऑपरेट करती हैं। इन एयरलाइन कंपनियों के विमान का निर्माण भारत में नहीं होता है, जो दुखद है। लेकिन भविष्य में टाटा और एचएएल जैसी कंपनियां विमान निर्माण की दिशा में काम कर रही हैं। अमेरिका की विमान निर्माता कंपनी बोइंग व यूरोप की विमान निर्माता कंपनी एयरबस से ही भारत की एयरलाइन कंपनियां विमान खरीदती हैं व लीज पर लेती हैं, जिसमें 64% एयरबस व 21% बोइंग व 15% अन्य कंपनियों के विमान भारत की एयरलाइन कंपनियों के पास में हैं। अभी कुछ दिन पहले एयर इंडिया की फ्लाइट AI 171 की दुखद दुर्घटना हुई थी, जिस विमान का निर्माण अमेरिका की बोइंग कंपनी ने किया था। हम अपनी सरकार से यही उम्मीद करते हैं कि हम जल्द ही खुद के निर्मित विमान में सफर करेंगे। जय हिंद।